Hey guys, welcome to Education Hub. So guys, today we are going to continue the chapter from class 11th chemistry, and the chapter we were doing was classification of elements and periodicity in properties. So guys, as I told you that today we are going to discuss about metals, non-metals and metalloids, right? This topic is really good, right? You must have read about this topic earlier also. Got it? So there is no question of doubts. We will just revise this topic, right? So before beginning, let's revise what we have done till now. Basically, हमने चैप्टर में किया गया है. हमने चैप्टर में कई सारी चीज़ें पढ़ रखी हैं. That first one was your Mendeleev periodic table. Second, your modern periodic table. And the third, we discussed about the relationship between the electronic configuration and the periodic table, right? So, ये तीन topic हम cover कर चुके हैं. ना हमारे ये fourth lecture है chapter का. Basically, between मैंने एक overview video दिया था किसको, modern periodic table का. So, those who have not watched those videos, please go and watch. Because further आगे जो भी topics आने वाले हैं, they are some related to each other. Got it? So it's very important to clear those topics which have been studied previously. Got it? So now nextly we are going to talk about some first thing, metals. Right? So this going to be your next topic. Right? Means first hum log kya discuss karenge? Metals ke bare mein discuss karenge. So we will talk about some facts about metals related to periodic table. राइट आफ्टर दैट वॉट हम लोग प्रॉपर्टीज डिस्कस करेंगे. सो सबसे पहली चीज़ जो आपको याद रखनी है, इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट मेटल्स, दैट इन योर पीरियोडिक टेबल, राइट, 78% ऑफ एलिमेंट्स क्या है आपके, मेटल्स हैं. सो दिस इज़ इम्पॉर्टेंट वन, राइट. वॉट यू हैव टू अंडरस्टैंड, यू हैव टू कीप फ्यू थिंग्स क्लियर, वेरी क्लियर इन योर माइंड्स, राइट, कि कुछ भी डाउट नहीं होना चाहिए. वॉट थिंक यू हैव टू रिमेंबर दैट 78% ऑफ मेटल्स कितने हैं आपके, क्या है, नॉन मेटल्स नहीं है बल्कि मेटल्स हैं. राइट, ये क्वेश्चन बहुत ऐसे घुमा के पूरा जाता है कि 78% नॉन मेटल्स हैं एंड अबाउट योर लेफ्ट ओवर 35% और 25% क्या है, मेटल्स हैं. सो चिल्ड्रन यूजली गेट कन्फ्यूज, बट यू डोंट हैव टू. नेक्स्ट थिंग वॉट यू हैव टू रिमेंबर इज, सी नेक्स्ट थिंग इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. नेक्स्ट थिंग में हम क्या देख रहे हैं कि इनकी लोकेशन क्या होती है, मीन्स कि पीरियोडिक टेबल में वेयर विल यू फाइंड दीज एलिमेंट्स, राइट. इट्स इम्पॉर्टेंट थिंग जो आपको क्लियर होनी चाहिए दिमाग में बहुत अच्छे से, राइट. सो आप लेफ्ट साइड में जब भी देखोगे, वेयर यू विल सी लेफ्ट साइड ऑफ पीरियोडिक टेबल, लेफ्ट साइड ऑफ पीरियोडिक टेबल में आपको क्या मिलेगा, What will you observe? These metals, right? आप जो भी periodic table ले रहे हो, basically हम लोग modern periodic table की ही बात कर रहे हैं, so it's common. Left side of periodic table में आप जब देखोगे तो आपको क्या मिलने वाले हैं, non-metals. So these are the two important things जो आपको आपके दिमाग में एकदम clear होनी चाहिए. कोई भी आपसे पूछ रहा है that how many percentage of metals in your periodic table, so just sudden your answer should come for 78%, where these 78% of metals elements are located on the left side. So these are very easy questions. Just what the question is that you have to be clear about your answers, right? You have to be clear about your concept ki aapne jo bhi cheeze padhi hai wo aapko ekdam acche se clear honi chahiye, right? So these were two facts about metal. Now next up hum kya discuss karne wale hain, properties, right? So this is going to be your next topic, as I told you. Means हम लोग common properties देखेंगे, right? Common properties बहुत सारी होती हैं, but आपने क्या किया है, generally इन सारी properties को पढ़ रखा है. So हम ज़्यादा इस topic पे बात नहीं करेंगे, हम लोग ज़्यादा time नहीं waste करेंगे एक तरीके से, क्योंकि ये सारे topics बहुत easy हैं and you must have read in your previous classes. Got it? So there is no need of wasting times, क्योंकि आगे अभी बहुत सारे ऐसे topics हैं जो हमें पढ़ने हैं that are more important than these ones. Important सभी ये topics हैं, but still,
So first property, right? First property, solid at room temperature. Solid at room temperature means कि आप कोई भी मेटल ले रहे हो. सो वॉट विल यू ऑब्जर्व? यू विल ऑब्जर्व वॉट दे आर ऑलरेडी सॉलिड. मेटल्स में आप देख सकते हो एल्यूमिनियम, आयरन, राइट? ऑल दीज आर वॉट यूर आयरन, एल्यूमिनियम. वॉट ऑल दीज एलिमेंट्स आर? दे आर योर सॉलिड. वॉट आर दे? सॉलिड एट रूम टेम्परेचर, राइट? सो यही चीज़ हम डिस्कस कर रहे थे कि कोई भी मेटल होगा वो जनरली रूम टेम्परेचर पर क्या होगा? सॉलिड होगा. यू विल जनरली फाउंड, बट वन एक्सेप्शन इज देयर. आई विल मेंशन दैट एक्सेप्शन जिससे कि कोई भी आगे फर्दर आपको कन्फ्यूजन रह रहे. सो आई एम पुटिंग ऑल दीज वट एवर योर एक्सेप्शन आर देयर, आई एम पुटिंग दोज एक्सेप्शन इन अ ब्रैकेट. सो रीड दोज ब्रैकेट्स वेरी क्लियरफुली, इट इज रियली इम्पॉर्टेंट. वट एक्सेप्शन इज देयर? योर मर्करी, राइट? वट यू विल से योर मर्करी. What is exception? It is liquid at room temperature, right? So you have to keep this in mind. Exception हमेशा याद रखिएगा. Exception याद रखोगे तो क्या होगा कि आपको और बाकी सारे elements याद करने में कोई problem नहीं होगी. Just simply learn these, right? कोई भी doubt नहीं होगा. Easily you will be able to solve. So आप मैंने क्या बताया कि mercury is your one exception that you have to learn. कि मर्करी को छोड़कर बाकी सारे जो एलिमेंट्स होते हैं, या आई हैव गिवन टू एग्जांपल्स योर आयरन एंड एल्युमिनियम, दीज आर व्हाट? सॉलिड एट रूम टेम्परेचर. अराउंड रूम टेम्परेचर आपका कितना होता है? एनीबडी कैन एक्सप्लेन और एनीबडी कैन टेल अबाउट आपका कितना होता है? इट इज़ अबाउट योर 25 डिग्री सेंटीग्रेड. योर 25 डिग्री सेंटीग्रेड इज कॉल्ड एज योर नॉर्मल रूम टेम्परेचर. सो दीज आर फ्यू पॉइंट्स विच यू नीड टू कीप इन योर माइंड्स, राइट? While studying any of the topics. So these are important points जो आपको याद होने चाहिए. Important है and that's why I'm putting star over each point which are important, right? So just try to keep all these points in your mind while you are studying the topic. ये तो था पहला topic. Next topic भी बहुत है important, that is related to your melting and boiling point, right? Right. Your second point. Second point है आपका कि as they are solid, so what they are having, their melting and boiling point is very high. So for melting, I am writing your MP for melting point and your boiling point for BP, right? So get these. And I am using sign. I am writing these things, guys, jisse ki aapko bhi samajh mein aaye how you have to prepare notes, right? So just keep few things in your mind. So you will easily able to understand my writing, right? So ये तो है second point, that is your melting and boiling point क्या होता है? High होता है. Just always keep this point in your mind, right? It's important point. I will mention the star, write down these points. But as I told you, exception, right? First exception is your there called as gallium and cesium, right? Wait, I will tell you what are the exception in these two. So these are your two exceptions, right? What are the exceptions which I have mentioned? These both are your exception, means your gallium and cesium, right? So these are exception because inka boiling or melting point bahut kam hota hai. Got it? So few exception as I told you are there, so you have to learn. आप याद करो इन सारे exception को as they are important, right? So these are the second point, means your melting and boiling point for your metals will be always high. Exception gallium and cesium, right? So ये तो था आपका second point. Third point means third property, right? So third property. See guys, these are your simple properties. ज़्यादा कुछ दिमाग नहीं लगाना है. There is no complication, बस ध्यान से पढ़ना है. So आपके metals होते हैं, they are good conductors, right? अब ये किस चीज़ के good conductors होंगे? ये आपके दोनों ही दोनों factors के good conductors होते हैं.
किसके मींस व्हाट आर द बोथ फैक्टर्स व्हिच आई एम टॉकिंग अबाउट, योर हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी, राइट। हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी दोनों के ये क्या होते हैं, गुड कंडक्टर्स होते हैं। सो ये चीज़ें याद रखिएगा कि आपके जो मेटल्स होते हैं, व्हाट आर दे आर गुड कंडक्टर। अब आपसे समटाइम्स यू हैव बीन आस्क्ड अबाउट द रीज़न, राइट। सो व्हाट रीज़न यू आर गोइंग टू एक्सप्लेन फॉर दिस, आप कहोगे, यू विल से कि ये सॉलिड होते हैं, राइट। दे आर सॉलिड एंड ड्यू टू विच इलेक्ट्रिसिटी करंट जो होता है वो ईजली फ्लो कर पाता है। व्हाट हैपेंस, इट ईजली फ्लोज। सो ये ईजली फ्लो करता है क्योंकि उसके पार्टिकल्स एक दूसरे के बहुत ही कॉन्टैक्ट में होते हैं। सो बिकॉज ऑफ कॉन्टैक्शन बिटवीन द पार्टिकल्स, हमारी जो ये क्या होता है कि हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी होती है, दैट ईजली फ्लोज। समझ में आया? नहीं आया तो हम एक पिक्टोरियल फॉर्म से समझेंगे, राइट। पिक्टोरियल फॉर्म से समझने में चीज़ें ज़्यादा क्लियर होती हैं, सो वी विल डू द सेम। सो सी, वी वर टॉकिंग अबाउट द पार्टिकल्स अरेंजमेंट। सो आपसे एक रीज़न भी पूछा जा सकता है कि आपके जो मेटल्स होते हैं वो सॉलिड क्यों होते हैं, या फिर ये गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी क्यों होते हैं। सो यू हैव नोन दैट सॉलिड इज having particle arrangement very close to each other. Somehow आपका बहुत सारे जो particles होते हैं वो एक दूसरे से काफ़ी close होते हैं, कुछ इस तरीके से arranged होते हैं। See, right? Here I'm not able to draw properly because it's a screen. But what you will see कि अगर आप इसको किसी भी पार्टिकल्स को जूम करके देख रहे हो, सो व्हाट यू आर गोइंग टू सी, आप कुछ इस टाइप का अरेंजमेंट देखोगे। सी, आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन यू विद अ क्लियर थिंग सो दैट आपको समझ में आए। फोर पार्टिकल्स का सिर्फ अरेंजमेंट लेते हैं, ठीक है, फोर रोज एंड फोर कॉलम्स। फिर आप इसमें से क्या करो, सिर्फ दो पार्टिकल्स को लो। सी, आई एम इसीलिए मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर रही हूँ जिससे कि कोई कन्फ्यूजन रह रहे, बिकॉज कुछ भी कन्फ्यूजन रहेगा सो थिंग्स विल गेट कॉम्प्लिकेटेड। सो आप क्या करो कि सिर्फ दो रोज और दो पार्टिकल्स एकदम जूम आउट करके लो, ठीक है। सी फॉर एग्जाम्पल, दीज आर योर टू पॉइंट्स, राइट। या आपने दोनों पॉइंट्स लिए हैं, यू हैव टेकन दीज टू पॉइंट्स एंड सी हेयर आई एम हाईलाइटिंग दीज टू, राइट। फॉर एग्जाम्पल, दीज आर योर पार्टिकल्स टुगेदर, राइट। इट्स नॉट मैटर दैट योर वन पार्टिकल इज बिग और स्मॉल, इट्स नथिंग लाइक दैट, योर पार्टिकल्स आर अरेंज्ड क्लोजली टू ईच अदर, ठीक है। सो आप ये बताओगे कि सॉलिड में आपके पार्टिकल्स काफ़ी क्लोजली अरेंज्ड होते हैं, सो व्हाट इज़ द रीज़न, राइट। व्हाट इज़ द रीज़न फॉर योर गुड कंडक्टेंस ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी, यही होता है कि ये पार्टिकल्स जब होते हैं, जब इनमें एनर्जी होती है, जब इन्हें और एनर्जी दी जाती है, सो व्हाट हैपेंस, दे स्टार्ट वाइब्रेटिंग। ये क्या होते हैं, वाइब्रेट होना शुरू होते हैं। सो जब ये वाइब्रेट होना शुरू होते हैं, सो दे ट्रांसफ़र एनर्जी फ्रॉम वन पार्टिकल टू अनदर, राइट। ट्रांसफ़र करते हैं एनर्जी, सो दीज ट्रांसफर ऑफ एनर्जी लीड्स टू द योर कंडक्टेंस ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी ऑल्सो। जब आप, यू मस्ट हैव प्लेड अ गेम इन विच यू नीड टू पास आउट समथिंग एंड व्हेन अ म्यूजिक स्टॉप यू हैव टू डू द डेयर, यू मस्ट बी रिमेंबरिंग दैट गेम। सो सेम वाइज, आपका एक पार्टिकल है, सी आई एम एक्सप्लेनिंग इट विद लिटिल जूम आइडिया। सो सी, मान लो कि आपके ये तीन पार्टिकल्स हैं किसी सॉलिड के, ठीक है। सो एक दूसरे से ये काफ़ी क्लोजली अटैच्ड है, सॉरी, दीज आर योर वेरी क्लोजली अटैच्ड टू ईच अदर, राइट। सो ये क्या करेंगे, जब इन्हें हम एनर्जी देंगे, सो दे विल स्टार्ट वाइब्रेटिंग, राइट। ये क्या करेंगे, वाइब्रेशंस शुरू करेंगे। सो व्हेन दे विल वाइब्रेट, दे विल पास एनर्जी फ्रॉम वन पार्टिकल टू अनदर, राइट। सो व्हेन दे विल पास योर वन पार्टिकल टू अनदर पार्टिकल एनर्जी, व्हाट विल देयर, देयर विल ट्रांसफर ऑफ एनर्जी, राइट। एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस बन जाएगा एंड दिस इज़ द रीज़न कि आपके सॉलिड में अच्छी कंडक्शन ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी क्यों होती है, राइट।
And your last point is also important. What is your last point? I will explain you, and after that we will start with our non-metals, right? So what is your last point? Your last point is about malleable property. Fourth point is, right? So they are malleable. Malleable ka matlab kya hota hai? Can you explain anybody? Whoever knows, please write down in the comment section. What does this malleable mean? Can you explain? Anybody here can explain. So means they will be flattened into thin sheet, converted in thin sheets, right? So अगर आप किसी चीज़ को क्या करते हो, thin sheet में convert कर देते हो किसी metal को, so you will say that that metal was having your property of malleable, means malleability की property थी. So these were your four points which were related to your metals, means they were your four points which were explaining your what? Properties of metals. We are going to talk about non-metals. हमने metals की बात कर ली है. So now nextly we will talk about non-metals. So first thing as we have talked about कि जो ये हमारे non-metals होते हैं, where do we found them? Right? So first question यही आता है, where will you find these non-metals? So आपके ये जो non-metals होते हैं वो कहाँ पे मिलते हैं? P block में, right? Where do you find these elements? At your P block of periodic table. So P block of periodic table is where? Can anybody give me any idea? Your P block table means your P block element is where? Generally, see students, what you are going to do is you are going to start with your basics, right? सो हम लोग छोटी छोटी चीज़ें सबसे पहले याद रखेंगे, एंड आफ्टर दैट वी विल स्टार्ट विद द बिग वंस. सो आपको अगर कोई इन जनरल भी पूछ रहा है कि आपके नॉन मेटल्स कहाँ होते हैं, सो यू शुड नो दे आर लोकेटेड एट योर पी ब्लॉक ऑफ पीरियोडिक टेबल, राइट? ये तो एक चीज़ थी जो आपको हमेशा याद होनी चाहिए. नेक्स्ट थिंग है कि पी ब्लॉक में जनरली आपका कहाँ प्रेजेंट होता है? राइट साइड ऑफ द कॉर्नर ऑफ टेबल. So you should remember this thing also, right side of periodic table, which side? Right side, right? So right side of periodic table भी याद होना चाहिए, क्योंकि it's same important. जितना important आपका ये है कि non-metals किस block में located होते हैं, उसी तरीके से ये location भी important है, right? So ये दो चीज़ थी जो सबसे important है non-metal के बारे में. Nextly we will talk about the properties. राइट, प्रॉपर्टीज़ ऑफ नॉन मेटल भी बहुत इंपॉर्टेंट है. सो अब हम एक एक करके प्रॉपर्टीज़ देखेंगे. सो फर्स्ट थिंग मीन्स योर फर्स्ट पॉइंट व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस. फर्स्ट पॉइंट आपका क्या कह रहा है कि जैसे हमने किस में मेटल्स में पढ़ा था दैट दे आर व्हाट? सॉलिड एट रूम टेम्परेचर एक्सेप्ट मर्करी, राइट? सो सेम आपको इसमें भी कुछ पॉइंट्स पढ़ने हैं. सो ये क्या होता है, या तो सॉलिड होता है, इट इज़ ईदर योर सॉलिड और गैस. व्हाट? और गैस मींस या तो ये सॉलिड स्टेट में होगा या गैस फॉर्म में होगा. व्हेन? एट योर रूम टेम्परेचर, राइट? एट योर रूम टेम्परेचर. आई टोल्ड यू कि रूम टेम्परेचर अराउंड कितना होता है हमारा? 25 degrees centigrade. वेरी गुड. So you should remember these things. Your room temperature is about 25 degrees centigrade, right? 25 degrees centigrade temperature is important factor of this. So आपको याद होना चाहिए कि जो भी नॉन मेटल्स होते हैं वो क्या होते हैं? सॉलिड या गैस स्टेट में होते हैं. कहाँ पर? जनरली आपके रूम टेम्परेचर पे. बट एज आई टोल्ड यू कि एक्सेप्शन भी हम लोग साथ में करते चलेंगे, क्योंकि एक्सेप्शन इंपॉर्टेंट होता है. सो सेम आपका एक्सेप्शन जो है, इफ़ यू टॉक अबाउट एक्सेप्शन देयर, सो एक एक्सेप्शन होता है. व्हाट इज दैट? दैट इज़ योर ब्रोमीन, राइट? ब्रोमीन इज योर एक्सेप्शन इन दिस पॉइंट, बिकॉज ये क्या होता है? लिक्विड होता है. व्हाट इट इज? इट इज़ लिक्विड एट रूम टेम्परेचर. नॉन मेटल है बट लिक्विड स्टेट में है. सो कीप ऑलवेज दिस इन योर माइंड.
कि कोई भी नॉन मेटल होगा तो वो क्या होगा, सॉलिड या गैस स्टेट में होगा। बट ब्रोमीन ऐसा एक नॉन मेटल है जो क्या है आपका, लिक्विड स्टेट में है। गॉट इट? सो ज़्यादा डिफिकल्ट तो कुछ था नहीं। नेक्स्ट वी विल टॉक अबाउट समथिंग मो। समथिंग मो मीन्स अनदर पॉइंट विच इज़ डीलिंग विद योर बॉइलिंग एंड मेल्टिंग पॉइंट। सो इट्स इम्पॉर्टेंट टू नो एवरी फैक्टर ऑफ द टर्म, राइट? सेकेंड पॉइंट जो है वो आपका बॉइलिंग पॉइंट एंड योर डील्स विद मेल्टिंग पॉइंट। इनमें वो कह रहा है कि जनरली जो इनके मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट्स होते हैं काफ़ी लो होते हैं। व्हाट इट इज सेइंग, सी योर सेकेंड पॉइंट इज दिस, मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट एंड योर मेल्टिंग पॉइंट इज वेरी लो, नॉट लो ओनली बल्कि वेरी लो होता है। वेरी लो होने का मतलब है कि बहुत ही कम। आपका थ्री डिग्री आपने पढ़ी होंगी, कंपेरेटिव सुपरलेटिव डिग्रीज, राइट? सो वेरी लो मीन्स कि एट द टॉप, हमेशा मतलब कि बहुत कम, एकदम कम होता है इसका बॉइलिंग एंड मेल्टिंग पॉइंट। बट इसमें भी दो एक्सेप्शन है, मार्क दोज एक्सेप्शन गाइज। एक्सेप्शन से ही हमेशा क्वेश्चन आते हैं, सो यू विल गेट कन्फ्यूज्ड, राइट? बोरॉन एंड योर कार्बन डाइऑक्साइड, सॉरी कार्बन नॉट डाइऑक्साइड, राइट? कार्बन। सो इससे क्या पता चल रहा है आपका कि बाकी इन दोनों को छोड़ के बाकी जो नॉन मेटल्स होते हैं, व्हाट दे हैव लो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट, वेरी लो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट। बट दीज टू योर कार्बन एंड बोरॉन हैव हाई मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट। Got it? So exception था ये। अब similarly we will going to talk about the what? Your conductance, यानी कि इनके conduct करने की property कैसी होती है। So see, this is your point number 3, means poor conductor, right? Poor conductor in general, you can say that they are poor conductor of heat and electricity, right? हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी के पुअर कंडक्टर्स होते हैं। बट एज आई टोल्ड यू एक्सेप्शन होता है। सो हीट के केस में आपका एक्सेप्शन कौन सा है, डायमंड, एंड फॉर योर इलेक्ट्रिसिटी इज ग्रेफाइट। मीन्स डायमंड और ग्रेफाइट गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। मीन्स ये दोनों क्या है, एक आपके नॉन मेटल्स जो क्या करते हैं, हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कभी कोई सर्कट बनाते हो, यू मस्ट हैव सीन योर पेंसिल लीड्स। सो टेक आउट अ लिटिल बिट योर पेंसिल लीड एंड पुट इट इन अ सर्कट यूजिंग बैटरीज, वायर्स, योर स्विचेस एंड बल्ब। सो आप देखोगे कि ये ग्रेफाइट जो है आपका, ये क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा, आपका बल्ब जलेगा। सो इससे क्या पता चल रहा है कि हमारा ग्रेफाइट इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर रहा है। सो दैट इज योर गुड कंडक्टर ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी, राइट? अब लास्ट पॉइंट है इनकी प्रॉपर्टी, मीन्स सो योर पॉइंट नंबर 4, राइट? व्हाट योर पॉइंट नंबर इज टॉकिंग अबाउट, ये आपका कह रहा है कि क्या होते हैं, ब्रिटल होते हैं। एनीबडी नोज दिस प्रॉपर्टी? इफ एनीबडी नोज प्लीज राइट डाउन इन द कमेंट सेक्शन, राइट? मीन्स ब्रिटल नेचर के होते हैं। व्हाट डज दिस मीन, ब्रिटल नेचर मीन्स अगर आप इनको हैमर करोगे, राइट? इफ़ यू विल हैमर देम, आप उनको मारोगे या वायर में कन्वर्ट करने की कोशिश करोगे, सो व्हाट विल हैपन, दे विल ब्रेक। मीन्स इफ़ इट इज़ योर वन मेटल, इट विल गेट अ क्रैक फ्रॉम हेयर, राइट? सो दिस मीन्स दे आर ब्रिटल इन नेचर। नाउ क्लियर व्हाट इज दिस ब्रिटल प्रॉपर्टी? वही हमने मेटल्स में क्या पढ़ा था कि वो क्या होते हैं, मैलिएबल एंड डैक्टाइल होते हैं, नॉर्मल से हमें पढ़ा था, राइट? सो ये 4 प्रॉपर्टीज किसकी, आपकी नॉन मेटल्स की। एंड गाइस इस टॉपिक में आपको क्या करना है कि आपको कुछ एग्जांपल्स याद होने चाहिए। इफ़ समबडी आस्क यू अबाउट एग्जांपल्स ऑफ नॉन मेटल्स, सो यू शुड नो व्हाट इज़ द एग्जाम्पल ऑफ नॉन मेटल्स, राइट? देयर शुड नॉट बी एनी कन्फ्यूजन कि आप मेटल्स को नॉन मेटल्स बता रहे हो एंड नॉन मेटल्स को मेटल्स। नाउ नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा बचा हुआ है इस वीडियो का, वो है नॉन मेटलॉइड्स।
राइट. सो एक्चुअली मेटालॉइड्स होते क्या है? इट इज़ अ वेरी इजी डेफिनेशन फॉर देम एंड यू कैन इजली अंडरस्टैंड. दे आर सच काइंड ऑफ एलिमेंट्स जो कि हमें क्या करते हैं, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स दोनों की प्रॉपर्टी एग्जिबिट करते हैं. राइट. सो दैट्स वाई वी कॉल देम एज मेटालॉइड्स और सेमी मेटल्स. व्हाट वी कॉल देम? सेमी मेटल्स. सो इट इज वन ऑफ इम्पॉर्टेंट थिंग्स. सो मेटालॉइड्स मीन्स एलिमेंट्स विच शो बोथ प्रॉपर्टीज, राइट, ऑफ योर मेटल्स एंड नॉन मेटल्स. Got it? Metals and non-metals. These are your basic definitions. कुछ basic definitions मैंने बताई हैं, so keep those definitions always in your mind. So means metalloids क्या होते हैं? ये कुछ ऐसे elements होते हैं जो आपका क्या करते हैं, metals and non-metals दोनों की property को exhibit करते हैं. When you take them in a various reactions or in normal also, they show your simple properties like metals and non-metals. So इनके कुछ particular concepts नहीं हैं या फिर कोई particular property नहीं है, because they exhibit both the properties. So according to depends upon the reaction and the occurrence of metal कि वो क्या property exhibit करेगा. Right. Next thing is what? Your few examples. I'm mentioning examples over here of you that you can learn, because metalloids के example आपसे MCQs या फिर one type answers में पूछे जा सकते हैं. Right. Your examples for metalloids. Learn these examples because they are very important. First is your silicon. Silicon is your one of the metalloids. Germanium. Right, your germanium is also one of examples from your metalloids. Next is your arsenic. These are three general examples. आप इसके अलावा भी बहुत सारे examples याद कर सकते हो, like your antimony, deuterium. All these are your examples from metalloids. So learn these both things, your definition as well as examples. Now अगर आपसे कोई location पूछ रहा है, if somebody is asking the location of metalloids, so आपने periodic table में you must have seen zigzag line, right? So zigzag line हमारा क्या करती है कि metals को non-metals से separate करती है, and this zigzag line here represent the metalloids. Got it? सो ये था आज का टॉपिक पूरा, योर मेटल्स नॉन मेटल्स एंड मेटालॉइड्स. सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो. प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. सून वील मीट इन द नेक्स्ट वीडियो. बाय बाय.